नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। भयंकर से भयंकर गठिया रोग, सर्दी खांसी, सिर का दर्द, बढ़ा हुआ वजन, मोटापा, पाइल्स, इसके सिर्फ 2 बूंद से ही रफू चक्कर हो जाएंगे। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इस घंटे को बजाय ऑल प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों, किसी भी बीमारी का रामबाण इलाज है यह तेल। इस तेल में छुपे हैं अनेक फायदे। कलयुग में धरती पर संजीवनी है कलौंजी। अनगिनत रोगों को चुटकियों में ठीक करती है कलौंजी का सेवन। दोस्तों, कलौंजी को ब्रेड, पनीर तथा पेस्ट्रियों पर छिड़क कर इसका सेवन आप कर सकते हैं। कलौंजी के बीजों का सीधा सेवन किया जा सकता है। कलौंजी को ग्राइंड करें तथा पानी तथा दूध के साथ इसका सेवन आप कर सकते हैं। एक छोटा चम्मच कलौंजी को शहद में मिश्रित करके इसका सेवन आप कर सकते हैं। दूध में कलौंजी उबालें, ठंडा होने दें, फिर इस मिश्रण को पिएं। पानी में कलौंजी उबालकर छान लें, फिर इसे आप पी सकते हैं। दोस्तों, ये तो हो गए कलौंजी को खाने के तरीके। तो आइए अब जानते हैं कलौंजी तेल के अद्भुत फायदों के बारे में। वात रोग में कलौंजी से रोगग्रस्त अंगों पर मालिश करने से वात की बीमारी दूर होती है। टाइप 2 डायबिटीज, प्रतिदिन 2 ग्राम कलौंजी के सेवन के परिणाम स्वरूप तेज हो रहा ग्लूकोज कम होता है, इंसुलिन रेजिस्टेंस घटती है, बीटा सेल की कार्य प्रणाली में वृद्धि होती है, ग्लाइकोसिलेटेड हीमोग्लोबिन में कमी आती है। बवासीर में कलौंजी तेल के फायदे। कलौंजी की भस्म को मस्सों पर नियमित रूप से लगाने से बवासीर का रोग समाप्त होता है। मिर्गी, 2007 में हुए एक अध्ययन के अनुसार मिर्गी से पीड़ित बच्चों में कलौंजी के सत्व का सेवन दौरे को कम करता है। जुखाम में कलौंजी तेल के फायदे। 20 ग्राम कलौंजी को अच्छी तरह पकाकर किसी कपड़े में बांधकर नाक से सूंघने से बंद नाक खुल जाती है और जुखाम ठीक हो जाता है। जैतून के तेल में कलौंजी का बारीक चूर्ण मिलाकर कपड़े में छानकर बूंद बूंद करके नाक में डालने से बार बार जुखाम में छींक आनी बंद हो जाती है और जुखाम ठीक हो जाता है। कलौंजी को सूंघने से भी जुखाम में आराम मिलता है। यदि बार बार छींकें आती हैं तो कलौंजी के बीजों को पीसकर सूंघें। उच्च रक्तचाप में कलौंजी के फायदे। 100 या 200 मिलीग्राम कलौंजी के सत्व के दिन में 2 बार सेवन करने से हाइपरटेंशन के मरीजों में ब्लड प्रेशर कम होता है। स्नायु की पीड़ा, दही में कलौंजी को पीसकर बने लेप को पीड़ित अंग पर लगाने से स्नायु की पीड़ा समाप्त होती है। दमा, कलौंजी को पानी में उबालकर इसका सत्व पीने से अस्थमा में बहुत अधिक प्रभाव होता है। हिचकी, 1 ग्राम पीसी कलौंजी शहद में मिलाकर चाटने से हिचकी आनी बंद हो जाती है तथा कलौंजी आधा से 1 ग्राम की मात्रा में मट्ठे के साथ प्रतिदिन 3 से 4 बार सेवन करने से हिचकी दूर होती है। या फिर कलौंजी का चूर्ण 3 ग्राम मक्खन के साथ खाने से भी हिचकी दूर होती है। यदि आप काले उड़द चिलम में रखकर तंबाकू के साथ पीने से भी हिचकी में लाभ होता है। 3 ग्राम कलौंजी पीसकर दही के पानी में मिलाकर खाने से हिचकी ठीक हो जाती है। सूजन, यदि चोट या मोच आने के कारण शरीर के किसी भी स्थान पर सूजन आ गई हो तो उसे दूर करने के लिए कलौंजी को पानी में पीसकर लगाएं। इससे सूजन दूर होती है और दर्द भी ठीक होता है। कलौंजी को पीसकर हाथ पैरों पर लेप करने से हाथ पैरों की सूजन भी ठीक होती है। पथरी में कलौंजी तेल के फायदे। 250 ग्राम कलौंजी पीसकर 125 ग्राम शहद में मिला लें और फिर इसमें आधा कप पानी और आधा चम्मच कलौंजी का तेल प्रतिदिन 2 बार खाली पेट इसका सेवन करें। इस तरह 21 दिन तक पीने से पथरी गलकर निकल जाती है। ब्लड प्रेशर में 1 कप गर्म पानी में आधा चम्मच कलौंजी का तेल मिलाकर दिन में 2 बार पीने से रक्तचाप सामान्य बना रहता है तथा 28 मिलीलीटर जैतून का तेल और 1 चम्मच कलौंजी का तेल मिलाकर पूरे शरीर पर मालिश करने से आधे घंटे तक धूप में रहने से रक्तचाप में लाभ मिलता है। यह क्रिया हर तीसरे दिन 1 महीने में आपको करना चाहिए। 1 महीने तक आपको ये क्रिया दोहरानी है। गंजापन, जली हुई कलौंजी को हेयर ऑयल में मिलाकर नियमित रूप से सिर पर मालिश करने से गंजेपन का रोग दूर होकर बाल उगाते हैं। पेशाब की जलन, 250 ml दूध में आधा चम्मच कलौंजी का तेल और 1 चम्मच शहद मिलाकर पीने से पेशाब की जलन दूर होती है। त्वचा के विकार, कलौंजी के चूर्ण को नारियल के तेल में मिलाकर त्वचा पर मालिश करने से त्वचा के सभी तरह के विकार नष्ट हो जाते हैं। पेट का दर्द, किसी भी कारण से पेट में दर्द हो, 1 गिलास नींबू पानी में 2 चम्मच शहद और आधा चम्मच कलौंजी का तेल मिलाकर दिन में 2 बार पिएं। उपचार करते समय रोगी को बेसन की चीजें नहीं खानी है। यह चुटकी भर नमक और आधा चम्मच कलौंजी के तेल को आधा गिलास हल्का गर्म पानी मिलाकर पीने से भी पेट का दर्द ठीक होता है। या फिर 1 गिलास मौसमी के रस में 2 चम्मच शहद और आधा चम्मच कलौंजी का तेल मिलाकर दिन में 2 बार पीने से पेट का दर्द समाप्त हो जाता है। लकवा रोग, कलौंजी का
तेल 1/4 चम्मच की मात्रा में 1 कप दूध के साथ कुछ महीनों तक प्रतिदिन पीने से रोगग्रस्त अंगों पर कलौंजी के तेल की मालिश करने से लकवा रोग ठीक हो जाता है। नींद, रात में सोने से पहले आधा चम्मच कलौंजी का तेल और 1 चम्मच शहद मिलाकर पीने से नींद अच्छी आती है। कलौंजी का तेल कान में डालने से कान की सूजन दूर होती है और इससे बहरापन में भी लाभ होता है। कैंसर का रोग, 1 गिलास अंगूर के रस में आधा चम्मच कलौंजी का तेल मिलाकर दिन में 3 बार पीने से कैंसर का रोग सही हो जाता है। इससे आंतों का कैंसर, ब्लड कैंसर एवं गले का कैंसर आदि में बहुत अधिक लाभ होता है। इस रोग में रोगी को औषधि देने के साथ ही 1 किलो जौ के आटे में 2 किलो गेहूं का आटा मिलाकर इसकी रोटी दलिया बनाकर रोगी को देना चाहिए। इस रोग में आलू, अरबी और बैंगन का सेवन नहीं करना चाहिए। कैंसर के रोगी को कलौंजी डालकर हलवा बनाकर खाना चाहिए। सर्दी जुकाम, कलौंजी के बीजों को सेक कर और कपड़े में लपेटकर सूंघने से और कलौंजी का तेल और जैतून के तेल बराबर की मात्रा में नाक में टपकाने से सर्दी जुकाम समाप्त होता है। आधा कप पानी में आधा चम्मच कलौंजी का तेल एवं 1/4 चम्मच जैतून का तेल मिलाकर इतना उबालें कि पानी खत्म हो जाए और केवल तेल रह जाए। इसके बाद इसे छानकर 2 बूंद नाक में डालें। इससे सर्दी जुकाम ठीक होता है और पुराने से पुराने जुकाम में भी ये लाभकारी है। पेट के कीड़े, 10 ग्राम कलौंजी को पीसकर 3 चम्मच शहद के साथ रात को सोते समय कुछ दिन तक नियमित रूप से सेवन करने से पेट के कीड़े नष्ट हो जाते हैं। मुहासों में कलौंजी तेल के फायदे, सिरके में कलौंजी को पीसकर रात को सोते समय पूरे चेहरे पर लगाएं और सुबह पानी से चेहरे को साफ करने से मुहासे कुछ दिनों में ठीक हो जाते हैं। पीलिया का रोग, आधे कप गर्म पानी में 1 चम्मच शहद व आधे चम्मच कलौंजी का तेल मिलाकर सुबह खाली पेट और रात को सोते समय लें। इससे पीलिया का रोग ठीक होता है। सफूर्ती के लिए नारंगी के रस में आधा चम्मच कलौंजी का तेल मिलाकर सेवन करने से आलस्य और थकान दूर होती है। गठिया रोग में कलौंजी तेल के फायदे, कलौंजी को रीठा के पत्तों के साथ काढ़ा बनाकर पीने से गठिया का रोग समाप्त हो जाता है। जोड़ों के दर्द में कलौंजी तेल के फायदे, 1 चम्मच सिरका, आधा चम्मच कलौंजी का तेल और 2 चम्मच शहद मिलाकर सुबह खाली पेट और रात को सोते समय पीने से जोड़ों का दर्द ठीक होता है। आंखों के रोग, आंखों की लाली, मोतियाबिंद, आंखों से पानी का आना, आंखों की रोशनी कम होना आदि इस तरह के आंखों के रोग में 1 कप गाजर का रस, आधा चम्मच कलौंजी का तेल और 2 चम्मच शहद मिलाकर दिन में 2 बार सेवन करें। इससे आंखों के सभी रोग ठीक होते हैं। आंखों के चारों ओर तथा पलकों पर कलौंजी का तेल रात को सोते समय लगाएं। इससे भी आंखों के रोगों में बहुत अधिक लाभ होता है। रोगी को अचार, बैंगन, अंडा व मछली नहीं खानी चाहिए। मानसिक तनाव, 1 कप गर्म पानी में आधा चम्मच कलौंजी का तेल डालकर रात को सोते समय पीने से मानसिक तनाव दूर होता है। नाड़ी का छूटना के लिए आधे से 1 ग्राम कलौंजी को पीसकर रोगी को देने से शरीर का ठंडापन दूर होता है और नाड़ी की गति भी तेज होती है। इस रोग में आधे से 1 ग्राम कलौंजी हर 6 घंटे पर लें। ठीक होने पर इसका प्रयोग बंद कर दें। गांठ में कलौंजी तेल के फायदे, कलौंजी के तेल को गांठों पर लगाने से और 1 चम्मच कलौंजी का तेल गर्म दूध में डालकर पीने से गांठें सही हो जाती हैं। मलेरिया का बुखार, पिसी हुई कलौंजी आधा चम्मच और 1 चम्मच शहद मिलाकर चाटने से मलेरिया का बुखार ठीक होता है। कब्ज में कलौंजी तेल के फायदे, चीनी 5 ग्राम, सोनमुखी 4 ग्राम, 1 गिलास हल्का गर्म दूध और आधा चम्मच कलौंजी का तेल, इन सभी को एक साथ मिलाकर रात को सोते समय पीने से कब्ज ठीक होती है। खून की कमी, 1 कप पानी में 50 ग्राम हरा पुदीना उबाल लें और इस पानी में आधा चम्मच कलौंजी का तेल मिलाकर सुबह खाली पेट एवं रात को सोते समय इसका सेवन करें। इससे 21 दिनों में खून की कमी दूर होती है। रोगी को खाने में खट्टी वस्तुओं का उपयोग नहीं करना चाहिए। उल्टी, आधा चम्मच कलौंजी का तेल और आधा चम्मच अदरक का रस मिलाकर सुबह शाम पीने से उल्टी आनी बंद हो जाती है। हर्निया में कलौंजी तेल के फायदे, 3 चम्मच करेले का रस और आधा चम्मच कलौंजी का तेल मिलाकर सुबह खाली पेट एवं रात को सोते समय पीने से हर्निया रोग ठीक हो जाता है। पीलिया, 1 कप दूध में आधा चम्मच कलौंजी का तेल मिलाकर प्रतिदिन 2 बार सुबह खाली पेट और रात को सोते समय 1 सप्ताह तक लेने से पीलिया रोग में बहुत अधिक लाभ होता है। पीलिया से पीड़ित रोगी को खाने में मसालेदार व खट्टी वस्तुओं का उपयोग नहीं करना चाहिए। मिर्गी के दौरे, 1 कप गर्म पानी में 2 चम्मच शहद और आधा चम्मच कलौंजी का तेल मिला दिन में 3 बार सेवन करने से मिर्गी के दौरे ठीक होते हैं
और मिर्गी के रोगी को ठंडी चीजें जैसे अमरूद, केला, सीताफल आदि नहीं देना चाहिए। दांत करो कलौंजी का तेल और लौंग का तेल एक एक बूंद मिलाकर दांत व मसूड़ों पर लगाने से दर्द ठीक होता है। स्त्रियों के चेहरे व हाथ पैरों की सूजन कलौंजी पीसकर लेप करने से हाथ पैरों की सूजन दूर होती है। बाल लंबे करना व घने 50 ग्राम कलौंजी 1 लीटर पानी में उबाल लें। इस पानी से बालों को धोएं, इससे आपके बाल लंबे और घने हो जाएंगे। सिर का दर्द कलौंजी के तेल को ललाट से कानों तक अच्छी तरह मल लें और आधा चम्मच कलौंजी के तेल को 1 चम्मच शहद में मिलाकर सुबह शाम सेवन करने से सिर का दर्द ठीक होता है। कलौंजी खाने के साथ सिर पर कलौंजी का तेल और जैतून के तेल की मालिश करें मिलाकर, इससे सिर के दर्द में आराम होता है। सिर से संबंधित अन्य रोग भी दूर होते हैं। कलौंजी के बीजों को गर्म करके पीस लें और कपड़े में बांधकर सूंघें, इससे भी सिर का दर्द दूर होता है। कलौंजी और काला जीरा बराबर मात्रा में लेकर पानी में पीस लें और माथे पर लेप करें, इससे सर्दी के कारण होने वाला सिर का दर्द दूर होता है। भूख का अधिक लगना 50 ग्राम कलौंजी को सिरके में रात को भिगो दें और सुबह पीसकर शहद में मिलाकर 4 से 5 ग्राम की मात्रा में सेवन करें, इससे भूख का अधिक लगना कम होता है। खाज खुजले में कलौंजी के फायदे 50 ग्राम कलौंजी के बीजों को पीस लें और इसमें 10 ग्राम विल्व पत्रों का रस और 10 ग्राम हल्दी मिलाकर लेप बना लें। यह लेप खाज खुजले में प्रतिदिन लगाने से रोग ठीक हो जाता है। समान शक्ति लगभग 2 ग्राम की मात्रा में कलौंजी को पीसकर 2 ग्राम शहद में मिलाकर सुबह शाम पीने से आपकी समान शक्ति बढ़ती है। छींके कलौंजी और सूखे चने को एक साथ अच्छी तरह मसल कर किसी कपड़े में बांधकर सूंघने से छींके आनी बंद हो जाती है। पेट में गैस कलौंजी, जीरा और अजवाइन को बराबर मात्रा में पीसकर 1 चम्मच की मात्रा में खाना खाने के बाद लेने से पेट की गैस नष्ट हो जाती है। दमा रोग में कलौंजी के फायदे 1 चुटकी नमक, आधा चम्मच कलौंजी का तेल और 1 चम्मच घी मिलाकर छाती और गले पर मालिश करें और साथ ही आधा चम्मच कलौंजी का तेल 2 चम्मच शहद के साथ मिलाकर सेवन करें, इससे दमा का रोग ठीक हो जाता है। दोस्तों ये तो हो गए कलौंजी के फायदे। इसके साथ ही आपको कलौंजी के सेवन में एक बात की सावधानी बरतनी है कि गर्भावस्था में इसका सेवन नहीं करना चाहिए, नहीं तो गर्भ नष्ट हो सकता है। तो दोस्तों आप भी कलौंजी के तेल का प्रयोग करके इससे होने वाले फायदों को उठा सकते हैं और सभी तरह की बीमारियों से बचे रह सकते हैं, जिससे कि आपको जीवन में कभी भी किसी भी तरह की बीमारी का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।